हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल सुपर स्मार्ट गेम एंड सीरीज। आज मैं आपको जियो 5 की अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ और मोबाइल से भी कनेक्ट करके दिखाने वाला हूँ। इधर आपको दिख जाएगा जियो 5 का पर्सनल हॉटस्पॉट और इधर बिंदी सी, और इधर आपको पूरे पीस का पता लग जाएगा कितने का है, और इधर प्रूफ, इधर सब कुछ वार्निंग दी होगी, और इधर फिर से डॉट डॉट सा आ जाएगा। चलो हम जल्दी से अनबॉक्स कर ले। फ्रेंड, अनबॉक्सिंग करने से पहले आपको मैंने जरूरी जानकारी देनी थी। आपको अपने जियो वाईफाई के ऊपर पासवर्ड लिखा मिलेगा। आपको ऐसा मिलेगा, आपने ऐसे पलटना है, आपको इधर ऐसे पलटना, और इधर आपको पासवर्ड सा लिखा मिलेगा। आप जब अपने फोन का कनेक्ट करेंगे तो जियो 5 वाले ये पासवर्ड मांगेंगे, तो आप ये पासपोर्ट दे के कनेक्ट कर सकते हो। ये मैंने जियो 5 को अनबॉक्स कर लिया है और मुझे अंदर एक मिला है जियो 5, इसके पीछे सब कुछ लिखा हुआ है, और मुझे 2 बटन से मिले, एक पावर, एक WPS बटन और एक चार्जर और एक USB केबल। चलो हम जियो 5 को स्टार्ट करते हैं। और एक बात आपको मैं बताना भूल गया, इधर देखो आपको चीजें मिल रही है। ये आपका पर्सनल हॉटस्पॉट है, आप लिखा आ जाएगा, इसको आप कनेक्ट कर सकते हो 31 डिवाइसों से। ये 30 वोल्ट का बैटरी पावर है, इसमें आप वाईफाई शेयरिंग, सिम कार्ड, SD कार्ड के थ्रू भी कर सकते हो। इसमें सबसे अच्छी बात इसका, एक जैसे आपके पास 4G फोन नहीं है तो आप अपने फोन में जियो वॉइस डाल के इसकी वॉइस का भी मजा ले सकते हो। यहाँ पर फोटो डिजिटल। चलो हम जियो 5 को स्टार्ट करें। ये आप देख सकते हो मैंने स्टार्ट किया और ये स्टार्ट हो चुका है। हो रहा है, होने दो। यहाँ पर बैटरी ऐसे ये स्टार्ट होने होगा, ये धीरे धीरे। हम अपने फ़ोन के स्क्रीन में आ चुके हैं और हम अब अपना वाईफाई होने हमारा सेटिंग में जाएंगे, वाईफाई ऑन करेंगे और हमारे पास जियो 5 का आ जाएगा। इसको क्लिक करेंगे और मैंने आपको जैसे दिखाया था, बॉक्स पे पासवर्ड लिखा था, आप वो पासवर्ड इसमें भर दीजिए। तो मैंने पासपोर्ट लिख दिया है और आपने उसके बाद ज्वाइन को क्लिक करना। और ये देखो हमारा वाईफाई कनेक्ट हो चुका है जियो 5। अपने आप को इसका स्पीड से टेस्ट करा देता हूँ। यूट्यूब खोलते हैं, ये देख लो, जो मर्जी देख लो। जैसे ये देखो, ये कार्ड बनाने के लिए प्रधानमंत्री का नया ये है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आपका एक और फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। तो दोस्तों, आज मैं